सुबह की सुनहरी किरणों के साथ पूरी की पवित्र हवा में मंदिर की घंटियां मधुर स्वर में गूंज उठीं। मंदिर के शिखर पर लहराता ध्वज मानो पूरे शहर को भगवान का आशीर्वाद दे रहा था। उसी नगरी में एक नन्हा सा बच्चा गोलू अपने छोटे से घर में मुस्कुराते हुए जागा। उसकी बड़ी चमकती आंखों में आज भी अपने सबसे अच्छे दोस्त से मिलने की खुशी थी। नन्हे कदमों से वह मंदिर की ओर चल पड़ा, दिल में अपार उत्साह और विश्वास लिए। मंदिर के भीतर दीपकों की रोशनी और फूलों की सुगंध ने उसका स्वागत किया। हाथ जोड़कर उसने धीरे से कहा, जगन्नाथ जी, मैं आ गया। पुजारी मुस्कुराए, लेकिन गोलू को लगा जैसे भगवान सचमुच उसकी बात सुन रहे हों। घर लौटकर उसने देखा कि मां बहुत कमजोर और बीमार लग रही हैं। मां की खांसी सुनकर उसका छोटा सा दिल चिंता से भर गया। पिता की उदासी और घर की खामोशी ने उसे और भी बेचैन कर दिया। रात को छत पर बैठकर उसने आसमान के तारों से अपनी बात कहनी शुरू की। कुछ सोचकर वह चुपचाप फिर से मंदिर की ओर चल पड़ा। चांदनी रात में सीढ़ियां चढ़ते हुए उसका दिल तेजी से धड़क रहा था। भगवान के सामने खड़े होकर उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसने फुसफुसाकर कहा, मम्मी को ठीक कर दो, मैं सब कुछ दे दूंगा। दीपक की लौ जैसे अचानक और तेज चमकने लगी। थके हुए मन से वह घर लौटा और गहरी नींद में खो गया। सपने में पूरा मंदिर सुनहरी रोशनी से जगमगा उठा। उसके सामने स्वयं भगवान प्रेम से मुस्कुराते हुए प्रकट हुए। उन्होंने कहा, सच्ची भक्ति दिल से होती है, डर से नहीं। गोलू ने मासूमियत से पूछा, क्या आप मेरे दोस्त हो? उत्तर आया, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूं। उनके आशीर्वाद से उसका मन शांति और साहस से भर गया। सुबह जागते ही उसे भीतर से अजीब सा विश्वास महसूस हुआ। उसी दिन डॉक्टर ने कहा कि अब हालत पहले से बेहतर है। मां के चेहरे पर हल्की मुस्कान लौट आई। शाम को पिता को काम मिलने की खुशखबरी मिली। घर में फिर से उम्मीद की किरण चमक उठी। गोलू ने मन ही मन अपने दोस्त को धन्यवाद कहा। कुछ ही दिनों बाद पूरे शहर में रथ यात्रा की तैयारी शुरू हुई। सड़कें रंगों और फूलों से सजकर दुल्हन सी लगने लगीं। विशाल रथ पर सजे भगवान की झलक पाकर सब झूम उठे। भीड़ में खड़ा गोलू आश्चर्य से सब देख रहा था। उसे लगा जैसे भगवान की नजरें उसी पर टिकी हों। ढोल की गूंज और जयकारों के बीच उसका दिल खुशी से भर गया। उसे भीतर से आवाज सुनाई दी, अच्छे काम करते रहना। उस
प्यारी कहानी अमर हो गई।